सभी किसान भाइयों का स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल रिंकू सिंह राठौर। फार्म का नाम रेड रोस्टर वैली देहरादून से। कड़कनाथ मुर्गी फार्म में आपका स्वागत है। कड़कनाथ मुर्गी फार्म बहुत ही लाभदायक मुर्गी फार्म है। अच्छी कमाई इसमें हो जाती है। कड़कनाथ की मुर्गी फार्मिंग के हर जानकारी लेने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें। अगली वीडियो में बताया जाएगा किस प्रकार से कड़कनाथ की खेती करें, किस प्रकार से इसका बिजनेस करें, कितना इसमें मुनाफा होता है, कितना समय लेती है अंडा देने में, बच्चा कितने रुपए का पड़ जाता है, और अंडे से लेकर बच्चे लेने तक, बड़े लेने तक हमें फॉलो ज़रूर करें।